So let's begin. We are going to start with basic terms of MPO. When I see your book, we have the very first item that he says either that can be named as entrance fee or admission fee. So whenever a new partner is coming to MPO or he or she has been made the partner, then he has to pay entrance fee. जब कोई नया partner नहीं sorry member जब कोई नया member NPO को join करता है उस time पे he or she has to pay this entrance fee or admission fee. So it is to be treated as a revenue receipt, students. Sometimes in the question he says कि one third इसका capital income मानी है and two third इसका क्या मानना है revenue. Then you will be doing the treatment as per the instructions given you in the question. Otherwise it is always to be treated like revenue receipt and don't confuse it with like membership fee. Life membership fee is always to be added to the capital fund because that is a fee which we are going to receive from the members only once throughout their life. But it is admission fee when a new partner enters. When a new I'm repeating the line again. It's not partner, it's member. When a new member joins the NPO, he is being admitted in the NPO for the first time. Then the fee is being paid by him. That is what we call entrance fee or admission fee. This is to be treated like revenue receipt. So it is to be shown on the credit side of income and expenditure account. I and E, I will be writing. You will be writing the full name. That is income and expenditure account. Then, agla maine abhi bataya diya, life membership fee. That is to be paid by the members only once throughout their life. ठीक है, एक बार उन्होंने अपनी life में ये फी पे करनी है एंड फॉर द होल ऑफ देयर लाइफ वी विल बी कंसीडर्ड एज अ मेंबर ऑफ एनपीओ. सो इट इज ऑलवेज अ कैपिटल रिसीट एंड इज टू बी एडेड टू द कैपिटल फंड ऑन द लायबिलिटी साइड. इट इज नॉट अकाउंटेड एज इनकम बिकॉज अ मेंबर पेस मेंबरशिप फी वंस एंड अवेज अ सर्विस ऑल थ्रू द लाइफ. मैं बार बार यही रिपीट कर रही हूँ, सर्विसेज वो पूरा अपनी लाइफ लेता रहेगा और ये फी क्योंकि वो एक बार पे करता है, दैट्स व्हाई वी विल बी कॉलिंग इट अ कैपिटल रिसीट. देन वी हैव स्पेशल रिसीट. नाम से ही पता चलता है दिस टाइप ऑफ रिसीट वी विल बी गेटिंग फॉर सम स्पेसिफिक पर्पस. सो वी आर लायबल टू यूटिलाइज इट फॉर दैट पर्पस ओनली. जिस पर्पस के लिए हमें ये मिली है रिसीट, आपने उसी पर्पस के लिए उसको यूज करना है. फॉर एग्जांपल, ये कल भी डिस्कस किया था हम लोगों ने कॉन्ट्रीब्यूशन फॉर द एनुअल डिनर. लाइक ऑन द ईव ऑफ न्यू ईयर और दिवाली डिनर यू आर अरेंजिंग फॉर योर मेंबर्स, सो दैट अमाउंट यू आर कलेक्टिंग फ्रॉम देम एंड यू आर सपोज टू यूटिलाइज इट फॉर द पर्पसेस or for the purpose for which it has been collected from them. So that's why it is going to be your capital receipt for some special occasion. Such contributions are credited to a separate account, annual dinner, aur usse related jo kharche hain wo usme se debit kar diye jayenge. The balance after the event is transferred. He says ki it is iski treatment kahan pe hogi, income and expenditure mein hogi. Like receipt for, नाम से पता चलता है रसीट है. ठीक है, जितनी रसीट मिलेगी और इसमें से जो भी खर्चे डिनर के हुए वो आप बीच में से क्या कर दोगे माइनस. आप चाहो तो रसीट को इनकम साइड पे लिख देना और एक्सपेंसेस को एक्सपेंसेस साइड पे लिख देना. अगर ऐसा नहीं करते, अगर ऐसा करते हो तो ऑटोमेटिकली डिफरेंस आ रहा है इनकम एंड एक्सपेंडिचर में. अगर नहीं करते तो रसीट में से एक्सपेंसेस माइनस करके जितनी अमाउंट आती है दैट यू विल बी राइटिंग ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ योर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. देन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आइटम जो आमतौर पे हमें क्वेश्चन में कंफ्यूज करती है, लाइक डोनेशन. राइट, डोनेशन के बारे में अगर कुछ नहीं लिखा, ओनली अ सिंपल वर्ड ही राइट्स इन योर क्वेश्चन, दैट इज डोनेशन, यू विल बी ट्रीटिंग इट एज अ जनरल डोनेशन. एंड वंस इट इज अ जनरल डोनेशन इट इज टू बी रिटन ऑन द इनकम साइड ऑफ योर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. एंड वंस the donor is putting a restriction over the utilization of that amount or that amount of charity, then we will be calling it specific donation. So we have general donation, we have specific donation. Specific donation mein hamara donor restriction lagata hai. General donation is a donation in which the donor does not specify the purpose, so it has to be credited to income and expenditure account, right? And what about the specific donation? Like donor has you are running an educational institution and the donor has put a restriction that I am giving this charity which you will be using to buy the books for the library. ठीक है, आपने स्कूल की लाइब्रेरी के लिए आपने बुक्स खरीदनी है तो. और if another donor is giving certain amount and he is putting a restriction, this amount is to be used for the education of girl child. ठीक है,
ठीक है, गर्ल चिल्ड्रन के लिए आपने इस पैसे को यूज करना है, या स्कॉलरशिप देनी है नीडी या पुअर स्टूडेंट्स को, इन दैट केस ही इज पुटिंग द रिस्ट्रिक्शन, सो दैट डोनेशन वी विल बी कॉलिंग स्पेसिफिक डोनेशन, एंड वंस इट इज अ स्पेसिफिक डोनेशन इट इज टू बी कैपिटलाइज्ड एंड हेंस इट इज टू बी रिटन ऑन द लायबिलिटी साइड ऑफ योर बैलेंस शीट. Yes, we have 9th illustration. Illustrations we will see later. Firstly, let me finish the topics of basic terms. Legacy. So it is an amount which the NPO receives as per the will of the donor. Donor is no more. ठीक है, उसकी डेथ के बाद उसने अपनी वसीयत में, उसने अपनी विल में जो डोनेशन हमें दी है उसे हम लीगेसी कहते हैं. अगर तो डोनर रिस्ट्रिक्शन लगा देता है तो लीगेसी इज टू बी कैपिटलाइज, अगर वो कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं लगाता तो लीगेसी कैन बी योर इनकम, सो इट कैन बी शोन ऑन द क्रेडिट साइड ऑफ इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. लेट्स सी व्हाट ही सेज. विल वर्ड उसने बोल्ड लेटर में लिखा है. विल मीन्स वसीयत. मरने से पहले उसने अपने एक डॉक्यूमेंट लिखा था जिसमें उसने हमें ये दान दिया. ठीक है, द डोनर मे और मे नॉट स्पेसिफाई फॉर इट्स यूज, इन केस नो कंडीशन इज स्पेसिफाइड तो इसे जनरल मानेंगे. So it is to be written on the credit side. अगर वो restriction लगा देता है तो it is to be shown on the liability side of the balance sheet. Grant. Grant is basically being given to NPOs by the central government or by the state government. ठीक है, यहाँ कोई authorities ऐसी हैं, यहाँ कोई bank है, यहाँ कोई company है जो हमें grant देती है. He says grant including government grant received for a specific purpose as a capital receipt. आमतौर पे गवर्नमेंट बोलेगी कि इस ग्रांट की मनी को इस पर्पस के लिए यूज करना है, सो इट इज अ लायबिलिटी. इफ द ग्रांट इज नॉट फॉर स्पेसिफिक पर्पस इट इज अ रेवेन्यू रिसीट. ही विल बी टेलिंग यू इन द क्वेश्चन कि ग्रांट, फॉर एग्जांपल सिविल हॉस्पिटल गॉट द ग्रांट फॉर दिस कोविड वैक्सीनेशन, राइट? इन दैट केस द गवर्नमेंट हैज पुट अ रिस्ट्रिक्शन दैट इट इज टू बी यूटिलाइज्ड फॉर कोविड वार्ड्स या इमरजेंसी जो सेल्स बनाने हैं या वैक्सीनेशन जो कैंप्स लगाने हैं, तो हियर बाय द गवर्नमेंट हैज पुट अ रिस्ट्रिक्शन. So civil hospital is going to utilize that money for that specific purpose only. In that case, we will be calling it as it is a specific grant and it is to be shown on the liability side of the balance sheet. Then next case is not meant for every type of NPOs. Basically, it is being meant for sports club, whereby they will be having the sports material. And in the question, we will be having ये मैंने plus one में final account में भी करवाया होता है. In that case, he will be giving you sports material purchase. He will be giving you the opening and closing balance of sports material. So you are supposed to calculate sports material consumed. But before that, in our book, we have sale of used sports material. जो आपके कंडम हो गई है चीज, स्क्रैप हो गई है, बिल्कुल डिस्कार्ड हो गई है, आपने उसे बेचना है. Like cricket की balls खराब हो गई, bat घिस गए, hockey खराब हो गई, badminton टूट गए, so that are to be sold off. आपने उसे बेचना है scrap की form में. So we have another topic here, sale off. It is going to happen only in case of sports clubs. ठीक है, who are running the sports related activities. ठीक, sale off used sports material. Done. So what he says? वैसे कहता ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक, जो क्लोजिंग स्टॉक रहता है स्पोर्ट्स का वो हम लोग बैलेंस शीट की एसेट साइड पे दिखाते हैं. जो स्पोर्ट्स मटेरियल कंज्यूम्ड होते हैं, अभी मैंने बोला उसका एक फॉर्मूला होता है, आगे जाके हमने करना है. वैसे ओपनिंग प्लस परचेजेस माइनस क्लोजिंग, ठीक है, तो ये फॉर्मूला रहता है मेरे स्पोर्ट्स मटीरियल कंज्यूम्ड का, जो आपने यूज किया ड्यूरिंग द ईयर, दैट यू विल बी राइटिंग ऑन द डेबिट साइड ऑफ योर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. दिस इज टू बी शोन एज अ रियल एक्सपेंडिचर. इन केस आपके ओल्ड स्पोर्ट्स मटेरियल है जो इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में है, इज सोल्ड, द सेल प्रोसीड्स आर क्रेडिटेड टू इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. जितना भी पैसा आएगा वो आपकी इनकम मानी जाएगी. और अगर आपने उसे गेन पे बेचा है जैसे डेप्रिसिएशन के चैप्टर में भी करते थे, यू हैव टू कंपेयर द बुक वैल्यू एंड द सेलिंग प्राइस. If the book value is greater and selling price is less than loss, you will be showing in your income and expenditure account on the expenditure side. Agar gain hoga inki sale ke upar, you will be writing it by gain on sale of sports material, right? So this thing you have to keep in mind. Sale of old asset, purana koi furniture hai, ya you are running a dispensary, to koi x-ray machine purani ho gayi hai, which is now not working. Whenever you are selling such type of equipments or your assets, you will be
कैलकुलेटिंग इट्स प्रॉफिट और लॉस, ठीक है, और उसका प्रॉफिट और लॉस इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में शो करेंगे. सो 10th इलस्ट्रेशन अगेन वी आर लीविंग सेल ऑफ होल न्यूज़पेपर. रद्दी का सामान अगर आप बेच रहे हैं, न्यूज़पेपर डेली आ रहा है आपकी ऑर्गेनाइजेशन में, जर्नल और मैगजीन्स लगी हुई हैं आपकी एनपीओ में, तो जब रद्दी इकट्ठी हो जाती है यू जस्ट सेल इट इन द फॉर्म ऑफ स्क्रैप. सो वॉट एवर अमाउंट यू आर गेटिंग दैट इज गोइंग टू बी योर इनकम. यस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट. नाउ वी आर गोइंग टू पिक और इससे रिलेटेड क्वेश्चन यहीं पे डिस्कस करेंगे. सब्सक्रिप्शन इन ऑर्डर टू कीप द मेंबरशिप ऑफ द members of the organization, they are supposed to pay an annual charge in order to keep their membership intact. To keep the membership intact, har saal membership barkarar rakhne ke liye, the members are supposed to pay an amount which we call subscription. और एनुअल ही रहता है आमतौर पे. तो अगर मैं एनपीओ के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूं तो इट इज गोइंग टू बी माय इनकम. बट इससे रिलेटेड मेरे पास आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन होता है, मेरे पास एडवांस सब्सक्रिप्शन होता है, तो अबाउट दैट वी हैव टू डिस्कस हियर. अगर आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन है तो मेरी एक्रूड इनकम है भाई, एसेट बनेगा. अगर आपने एडवांस सब्सक्रिप्शन अपने मेंबर से रिसीव कर लिया है तो वो एनपीओ की क्या बनेगा, लायबिलिटी बनेगा. सो इट डिपेंड्स अपॉन द विश ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन. आर दे गेटिंग इट क्वार्टरली, हाफ ईयरली और एनुअली. आमतौर पे जितने भी हमारे क्वेश्चन है, वी विल बी हैविंग अ केस ऑफ एनुअल सब्सक्रिप्शन विच वी विल बी रिसीविंग फ्रॉम आर मेंबर्स. सो व्हेन वी कॉल दैट इट इज आर इनकम, सो इट इज टू बी शोन इन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. एंड बिकॉज इन इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट वी फॉलो द एक्रूअल कॉन्सेप्ट. सो एक्रूअल कॉन्सेप्ट लेस अ स्ट्रेस ऑन द फैक्ट दैट इन दिस अकाउंट ओनली द इनकम्स एंड एक्सपेंडिचर रिलेटेड टू दिस ईयर, मींस करंट ईयर, is only to be recorded. So any income which has not yet been received, that is to be added. ठीक है, तो आपने formula क्या बनाना है? Subscription received during the year जो आएगा question में दिया होगा, उसमें outstanding at the end add करना है. और कई बार हमें outstanding at the beginning भी दिया होता है, वो क्या करना है, minus करना है. मगर अगर आपको एट द एंड की ट्रीटमेंट पता है तो डेफिनेटली जो स्टार्टिंग का आउटस्टैंडिंग है वो आप क्या करोगे, माइनस करोगे. ऑन द सेम मैनर एडवांस सब्सक्रिप्शन एट द एंड वो क्या करना है, मतलब प्री रिसीव्ड माइनस करना है. और अगर एडवांस सब्सक्रिप्शन आपको लास्ट ईयर का दे रखा है तो वो आपने ऐड करना है. ये चार चीजें आपने याद रखनी है. सिंपल फंडा है, आउटस्टैंडिंग इनकम इज टू बी एडेड ऑफ दिस ईयर एंड आउटस्टैंडिंग इनकम ऑफ द लास्ट ईयर इज टू बी डिडक्टेड. Advance of this year is to be deducted and advance of last year is to be added. ठीक है, on the same lines we have preparation of subscription account, right? देखना जरा कैसे subscription का account हम कैसे बनाते हैं. कई बार वो पूछता है calculate the subscription to be credited to income and expenditure account. और एक बात याद रखना, जो outstanding subscription at the end है वो हमारी क्या है, asset है. So being an asset, it is to be written on the asset side, closing balance sheet. पूरे chapter में दो balance sheets बनती हैं भाई. Opening balance sheet will tell you the figure of capital fund as a balancing figure, and the closing capital you will be getting by preparing the closing balance sheet, which will definitely match. So outstanding subscription at the end of the year is to be written in the closing balance sheet on asset side. Beginning वाली balance sheet में, means opening balance sheet में asset दिखाना है. जो इस साल का advance है वो इस साल की liability है, जो पिछले साल का advance है वो पिछले साल की liability है. So on the same basis, I am going to prepare the subscription account here. सबसे पहले मैंने क्या लिखा था, ये लिखा हुआ थोड़ा सा subscription received during the year. Entry रही होगी bank account debited to subscription या cash account debited to subscription. So subscription के account में क्या आएगा, let's see. Subscription account. Right, by bank. अब देखिए मेरे को ये लिखना है पहले, आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन इन द बिगिनिंग मींस ओपनिंग आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन. क्योंकि ये एसेट है, सो बीइंग एन एसेट इट इज टू बी रिटन ऑन द डेबिट साइड एसेट का, क्योंकि हमेशा डेबिट बैलेंस होता है. ठीक है, तो यहां पे लिखेंगे आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन एट द बिगिनिंग. अगर बिगिनिंग वाला डेबिट हुआ है तो डेफिनेटली जो आउटस्टैंडिंग सब्सक्रिप्शन क्लोजिंग है, ठीक है, एट द एंड वो क्या करना है, क्रेडिट करना है.
ऑन द सेम मैनर जो एडवांस सब्सक्रिप्शन है वो हमारी लायबिलिटी है. सो बीइंग अ लायबिलिटी ओपनिंग एडवांस आपने क्रेडिट साइड पे लिखना है और क्लोजिंग एडवांस आप यहाँ पे लिखोगे टू क्लोजिंग एडवांस सब्सक्रिप्शन रसीद. इधर एक आइटम दो आइटम और तीन आइटम तीनों को क्या करोगे टोटल करोगे. ये दो आइटम्स का टोटल बीच में से माइनस कर दोगे जो बैलेंसिंग फिगर आएगी दैट विल बी राइटिंग और यू विल बी ट्रांसफरिंग टू इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. सो दिस इज गोइंग टू बी योर बैलेंसिंग फिगर. ये सारा कुछ हमने ऐसे ही किया था बेटे. लाइक आपके पास सब्सक्रिप्शन रिसीव ड्यूरिंग द ईयर था उसमें आपने पिछले साल का एडवांस क्या किया था ओपनिंग एडवांस क्या किया था ऐड किया था. इस साल का आउटस्टैंडिंग क्या किया था ऐड किया था. पिछले साल का आउटस्टैंडिंग माइनस किया था और इस साल का एडवांस भी क्या किया था माइनस. तो आपके पास फिगर आई थी फॉर्मूला लगा के इनकम टू बी क्रेडिटेड टू योर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट. सो सेम फॉर्मूला वी हैव पुट इन द फॉर्म ऑफ लेजर एंड वी आर गेटिंग द सेम बैलेंसिंग फिगर. यू हैव दीज टू अल्टरनेटिव सॉल्यूशन. लेकिन अगर क्वेश्चन में पूछता है prepare the ledger account of subscription, then you should be familiar how the account is to be prepared. I told you I will be doing the illustrations and the questions related to this topic here only, so that you can have an idea about this very very important topic. Alag se 3 number mein question banta hi hai subscription ka. So let's read 11th illustration. Yes, 11th illustration padhiye. So read 11th illustration everyone. What he asked from us, what he has given. He has given me the format of receipt and payment account. Receipt and payment account mein jo subscription hai, receipt side pe likha hai, means wo aapne receive kiya hai. So very first item I am getting that is subscription received during the year, rupees 1 lakh. Then I see the 4 items he is giving, subscription, outstanding of this year as well as at the beginning, advance of this year as well as of the last year. So how these are to be treated, let's see. Upar heading banaiye, calculation of subscription to be credited to income and expenditure account. This is illustration number 11. Calculation of subscription to be credited in income and expenditure account. So what to do? We will always start at subscription received during the year and that he is giving 1 lakh. Likhiye fir subscription received during the year, that is 1 lakh. Uske baad char cheeze hain, is saal ka outstanding add karna hai. I will be writing outstanding at the end is to be added. Outstanding at the beginning is to be deducted. Is saal ka advance, advance at the end is to be deducted. Advance at the beginning is to be added, right? So this thing you have to keep in your mind. Now I will be searching all the 4 items and I will be writing your figure in front of this. This is advance at the beginning. So I have outstanding at the end. So outstanding at the end is ऊपर डेट ध्यान से पढ़ना. जैसे मैं कैश फ्लो में आपको रिकमेंड करती हूँ, he has made the columns of date, but you have to be very careful कि पहला कॉलम प्रीवियस का है कि दूसरा कॉलम प्रीवियस का है. सो सेकेंड कॉलम इज ऑफ करंट ईयर, दैट इज 40,000 आई विल बी एडिंग. फिर मैंने एडवांस एट द बिगिनिंग क्या करना है एड, दैट इज 30,000. सो 70,000 आई एम एडिंग. यहाँ पे टोटल बनेगा 1,70,000, राइट. उसके बाद मेरे को क्या करना है, सब्सक्रिप्शन आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग दैट इज 20,000 एंड एडवांस ऑफ दिस ईयर इज टू बी डिडक्टेड. सो आउट ऑफ 170 आई विल बी डिडक्टिंग 40,000. सो व्हाट इज द अमाउंट आई एम गोइंग, वेरी सिंपल, ही ऑलवेज स्टार्ट्स द कॉन्सेप्ट फ्रॉम सिंपल टू कॉम्प्लेक्स. सो 1,30,000 यू विल बी राइटिंग ऑन द क्रेडिट. ये सारा प्लस माइनस आप इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट में ही करेंगे, ठीक है जी. चलिए जी 12th पे आइए. ईच एंड एवरी इलस्ट्रेशन एंड ईच एंड एवरी क्वेश्चन रिलेटेड टू सब्सक्रिप्शन इज डिफरेंट. सो यू नीड टू प्रैक्टिस ईच एंड एवरी क्वेश्चन इन ऑर्डर टू बी श्योर दैट द टॉपिक यू आर गेटिंग राइट. और पेपर में आपको आसानी रहेगी कॉन्सेप्ट को समझने. चलिए 12th देखें. लेट्स सी 12th इलस्ट्रेशन.
फिलोसफिशन करने के बाद टॉपिक हियर आई वांट टू सी कि पेपर में उसने कैसा पूछा, सैंपल पेपर में सब्सक्रिप्शन का कुछ पूछा है. वेट. देन ही सेज जो सब्सक्रिप्शन मतलब लास्ट में जो आना है ना, सब्सक्रिप्शन टू बी क्रेडिटेड, वो 3 लाख इसने खुद दे रखा है. सब्सक्रिप्शन टू बी क्रेडिटेड इन योर इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट दैट इज 3 लाख दैट ही इज गिविंग टू यू. 3 लाख उसने खुद दे रखा है. अब इस साल के पिछले साल के आउटस्टैंडिंग 16,000 है, माइनस करिए लेस आउटस्टैंडिंग एट द बिगिनिंग 16,000 दैट आई एम डिडक्टिंग. उसके बाद है भाई 10 मेंबर्स ने 26,000 पे किया, 4,000 ये आउटस्टैंडिंग, और 8 मेंबर्स ने पे ही नहीं किया था. इस साल के आउटस्टैंडिंग कितने हैं? 28,000 डन. 5 मेंबर्स ने अगले साल का पे कर दिया, वो भी माइनस करेंगे. 5 × 3,000 दैट इज 15,000 एडवांस ऑफ दिस ईयर इज टू बी डिडक्टेड 15,000. 12 मेंबर्स से पिछले साल जिन्होंने पिछले साल इस साल का एडवांस दे दिया था, पिछले साल का एडवांस वी ऑलवेज एड. ठीक है, एडवांस एट द बिगिनिंग इज टू बी एडेड 12 × 3,000 दैट इज 36,000. सो व्हाट टू डू, दीज टू टर्म्स आर इन माइनस 15,000 एंड 16,000, 31,000 नेगेटिव डन. और 28 और 36 64,000 इज टू बी एडेड. ठीक है, 0, 0, 0 दिस इज 3, 33,000. 3 लाख एंड 33,000 subscription received during the year aayega because amount to be credited he has given. So this you can check from your marking scheme as well. 3,33,000. उसके बाद अगला choice है, आपको subscription का करना है कि fund based accounting का करना है. Let's see, fund based accounting भी कल discuss कर लिया था हमने. Books and journal fund है हमारे पास 4,50,000. जो fund investment है वो आप asset में लिख देंगे. इसके ऊपर जो interest मिला है वो आप फंड में ऐड कर दोगे. जो डोनेशंस मिली हैं बुक्स और जर्नल्स के लिए वो भी आप ऐड कर दोगे. जो बुक्स परचेज करी हैं वो माइनस कर देंगे. जर्नल फंड का कुछ नहीं करना, दैट इज टू बी ट्रीटेड सेपरेटली. एम आई राइट? बस प्लस माइनस करके जो अमाउंट आएगी दैट विल बी राइटिंग ऑन द लायबिलिटी साइड. उसने यही पूछा, शो द अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ अबव मेंशन्ड आइटम्स. सो इंटरेस्ट ऑन बुक्स एंड जर्नल फंड इन्वेस्टमेंट दैट वी कैन ट्रीट एज एक्रूड. और एक्रूड कैसे है, 4 लाख का 7% निकालो पहले. 4 लाख का जब 7% निकाला तो 28,000 है. इंटरेस्ट जो मिल गया है 13,000 है. 28 में से 13,000 माइनस करोगे, यू आर हैविंग द एक्रूड इंटरेस्ट विद यू. ये कल डिस्कस किया था 15,000. जो 15,000 इंटरेस्ट है वो आपका एसेट साइड पे भी आएगा, और 13 के साथ 15 ऐड करके आप इनकम में भी शो करोगे. यू विल बी एडिंग इट टू द फंड. सो 450 प्लस 478 में 20,000 और मिला. 498 में से 70,000 माइनस किया, दैट इज 428. सो योर बुक्स एंड जर्नल फंड विल बी 4,28,000. इन्वेस्टमेंट आप 4 लाख की दिखाएंगे, और जो अभी तक इंटरेस्ट नहीं मिला 15,000. आई कैलकुलेटेड इंटरेस्ट ऑन माई ओन. आई अप्लाइड 7% ऑन 4 लाख बिकॉज 4 लाख की इन्वेस्टमेंट है. ठीक है, 4 लाख का 7% मैंने कैलकुलेट किया, दैट कम्स टू मी 28,000. आउट ऑफ द 28,000 वी जस्ट रिसीव 13,000, so 15,000 is still outstanding, means accrued interest that you will be writing in your balance sheet on asset part. ठीक है, so इसका भी आप marking scheme देख लेना. Then I told you that he started the paper with 2 mark question of your NPO only. So how he is talking about cost of material consumed का formula आपको बताया students. So I have opening stock of 15 lakh done. इस साल के क्रेडिटर्स ऐड होते हैं, मींस क्रेडिटर्स एट द एंड ऐड होता है और क्रेडिटर्स एट द बिगिनिंग माइनस होता है. इस साल के एडवांस इसमें क्या होंगे, ये भी क्वेश्चन पहले मैं ट्राई करवाऊंगी आपको. वी विल बी डूइंग वन इलस्ट्रेशन रिलेटिंग टू इट, देन ओनली यू बी एबल टू सॉल्व बिकॉज ही इज गिविंग यू द परचेसेस ऑल्सो. ठीक है, फॉर्मूला वैसे क्या है, ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेसेस. सो यू विल बी एडिंग बोथ द परचेसेस, 2 लाख प्लस 6 लाख, 8 लाख परचेसेस हो जाएंगी. ओपनिंग स्टॉक प्लस 8 लाख, 15 प्लस 8 23 लाख हो जाएगा. क्लोजिंग स्टॉक माइनस कर देना 10 लाख, 13 लाख हो जाएगा. और ओपनिंग क्रेडिटर्स हैं 13 लाख में से 3.5 लाख माइनस कर देना, 9.5 लाख आंसर आना चाहिए मेडिसिन कंज्यूम का. दिस ऑल्सो यू कैन चेक फ्रॉम योर मार्किंग स्कीम, राइट? सो यू कैन वेल सी हाउ ही हैज फ्रेम्ड द क्वेश्चन. गुड क्वेश्चन ही हैज फ्रेम्ड.
2-mark question is also a classic question, and then he put to the choice. You will also be finding the choice in your pre-board exams. ठीक है, we are following strictly, we are following the pattern of your CBSE sample paper, right? So any doubt from today's lecture, you can ask.